दरिया गिलगित और इस साइड पे शेर गिलगित। तो ये जो पहाड़ों के बीच में सनसेट आपको नज़र आ रही है इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी उसामा कुरैशी वंस अगेन आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वक्त मैं गिलगित पे मौजूद हूँ। ज़िंदगी में कभी इस तरह का खूबसूरत नज़ारा आपने देखा है? यकीनन बहुत सारे लोग इस तरह के नज़ारे से लुत्फ़अंदोज़ उठाते होंगे और बहुत सारे इस तरह का व्यू कभी नहीं देख पाएंगे। तो कोई बात नहीं, आज हम आपको एक खूबसूरत व्यू दिखाना जा रहे हैं। ये देखिए जी, दरिया गिलगित और इस साइड पे शेर गिलगित। तो ये जो पहाड़ों के बीच में सनसेट आपको नज़र आ रही है इस वक्त मगरिब में, ये खूबसूरत नज़ारा हम यहाँ से देख रहे हैं। कितना खूबसूरत नज़ारा है।